हड्डियों से कटकट की आवाज आना क्या किसी बीमारी की निशानी है? हड्डियों से कटकट की आवाज आना हमेशा किसी बीमारी की निशानी नहीं होती। यह अक्सर सामान्य स्थिति हो सकती है, खासकर जब जोड़ों में गैस का निर्माण या लचीली हड्डियां हिलती हैं। हालांकि अगर यह आवाज दर्द, सूजन या गति में कठिनाई के साथ आती है, तो यह गठिया, कार्टिलेज की समस्या या अन्य जोड़ों के मुद्दों का संकेत हो सकता है। अगर आपको लगातार आवाज के साथ कोई अन्य समस्या महसूस हो रही है, तो डॉक्टर से सलाह लेना उचित होगा। वे उचित जांच और निदान करके आपको सही जानकारी दे सकते हैं।